वेलकम बैक दोस्तों। सेकेथेडे में फिर से एक बार स्वागत है। और आज के वीडियो में मैं लास्ट वाला जो वीडियो मैंने रिकॉर्ड करके डाला था, सेम उसी के बारे में आगे कंटिन्यू करूंगा। लेकिन ये इसलिए वीडियो बनाना पड़ रहा है क्योंकि इसके अंदर आप लोगों ने जो थंबनेल देखा था तो उसके ऊपर से मेरे पास कुछ क्वेश्चंस आए हैं कुछ लोगों के, कि लोगों ने पूछा है मुझे कि ये जो बनेगा तो इसमें सॉलिड कैसे बनेगा, या हम लोग इसको यूज़ कैसे कर पाएंगे, या हम लोग मतलब कैम निकालना है तो मतलब काफ़ी कॉम्प्लिकेशन से मेश बनता है, हमारा सरफेस रहता है, तो काफ़ी कुछ ऐसे रहते हैं। तो चलो हम लोग ना, ये जो रिंग मैंने बनाई है, आपने इसी का आपने थंबनेल के ऊपर यही रिंग देखी होगी, यही सारी ये जो नो डिज़ाइन है या नो टेक्सचर्स डाले हैं यही किए थे। तो चलो हम लोग उसके बारे में आज देखते हैं। ले तो इसके अंदर हम लोग देखेंगे कि कोई भी रिंग है उसका सरफेस कैसे एक्सट्रैक्ट करना है, एक्सट्रैक्ट करके हम लोग इसके अंदर टेक्सचर कैसे देना है, टेक्सचर्स नेकेड आता है या ओपन आता है तो उसके ऊपर हम लोग कैसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, और उसको सॉलिड कैसे करेंगे। ठीक है, सॉलिड मीन्स मेश बनेगा, लेकिन वो मेश सॉलिड कैसे होगा, जैसे कि मैं अभी इसके अंदर आपको दिखा सकता हूँ। कोई भी आप सारी चीज़ें ले लो और शो एजेस कमांड देता हूँ मैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास में मैं ऐड ऑब्जेक्ट करता हूँ, सारे ऑब्जेक्ट को ऐड कर देता हूँ मैं। तो देखिए यहाँ पर देखिए, नो नेकेड एजेस, नो नॉन मैनिफोल्ड एजेस, तो ये इस तरीके से आया है। ठीक है, तो इसके लिए क्या चीज़ें ज़रूरी है, क्या करना चाहिए, तो आज हम इस वीडियो में देखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इस फाइल को मैं न्यू करता हूँ एंड हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से हम लोग नई चीज़ें स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो चलो हम लोग ना रिंग नहीं बनाते, मतलब मैन्युअली रिंग नहीं बनाते। हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास साइकेथेडम का जो सिग्नेट रिंग का टूल है, इसी को यूज़ करके हम लोग ये रिंग बना लेते हैं, जैसे क्रिएट कर लेते हैं हम लोग, जैसे भी है हमारी क्रिएट हो गई है। ओके, मैं शेड करता हूँ इसको मैं। ओके, ये मेरे पास रिंग है। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, एक्सट्रैक्ट सरफेस कर देता हूँ इसको एंड इसको मैं अलग कर देता हूँ। ठीक है, तो ये और ये दोनों अलग अलग हो चुके हैं। ठीक है, फिलहाल के लिए मैं इसको डिलीट करता हूँ, क्योंकि मुझे ऑलरेडी पता है कि ये मैंने कैसे किया था, तो ऑलरेडी मुझे पता है, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि मुझे डिलीट करना पड़ेगा। ठीक है, जस्ट इसको मैं लॉक कर देता हूँ मैं। एंड इसको मैं करता हूँ, मुझे इधर से बॉर्डर चाहिए, इधर से बॉर्डर चाहिए और इधर से कर्वेचर चाहिए। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, ऑफसेट कर्व ऑन सरफेस, और इसको मैं क्या करता हूँ, 1 mm का ऑफसेट कर लेता हूँ। यहाँ से भी मैं 1 mm का ऑफसेट कर लेता हूँ मैं। एंड क्या करता हूँ, एक सर्कल लेता हूँ, यहाँ पर टेंजेंट वाला ऑप्शन ले लेते हैं। एंड यहाँ पर देखिए इस तरीके से, और इस तरीके से मैं थोड़ा सा ऊपर लेता हूँ, इस तरीके से कर लेता हूँ। ठीक है, इसको मैं मिरर कर देता हूँ दूसरे साइड में, ताकि दूसरे साइड में भी मेरा आए वैसा। इसको भी एक बार लॉक कर देता हूँ मैं, और इन सबको मैं ट्रिम करता हूँ। ठीक है, ट्रिम ट्रिम ट्रिम, बस ध्यान से देखना कि कहीं पर हमारा छूट ना जाए। ठीक है, तो मैं अभी यहाँ पर देखिए मेरे थोड़े से टुकड़े टुकड़े हो रहे हैं, एक सेकेंड। अपेरेंस इंटरसेक्शन यस है, उसको मैं नो कर देता हूँ, तो अपने आप ये पूरा ट्रिम हो जाएगा। ओके, ये भी हटा देते हैं, ये भी हटा देते हैं, ये भी हटा देते हैं। ठीक है, और राइट क्लिक, लेट स्टार्ट, ज्वाइन करते हैं यहाँ से इसको, ज्वाइन, एक एक को ज्वाइन कीजिए एक साथ। देखिए इस तरीके से आएंगे, प्रॉब्लम्स आएंगे, इसलिए क्योंकि इसमें ऐसे ट्रिम करने में इश्यूज होते हैं। तो इसको भी मैं इस तरीके से, अब देखिए ये ज्वाइन। ओके, अब इसको सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर प्रॉपर्टीज में देखिए, यहाँ पर आ रहा है ओपन कर्व, मतलब ये ओपन कर्व है। राइट, तो ये कहीं ना कहीं ओपन है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको एक्सप्लोड कर देता हूँ। ठीक है, और ये ज्वाइन कर देता हूँ, क्योंकि ये मैंने लास्ट में ज्वाइन किया था, ये और ये। ठीक है, नहीं हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, ये और ये नहीं, ये और ये नहीं, ये और ये यस। यहाँ पर देखिए ये इश्यू आया था, तो मैंने यस कर देता हूँ मैं, एंटर। ठीक है, तो अब मैं आराम से पूरा ज्वाइन करूंगा, और ये देखिए क्लोज हो गया है। यहाँ पर अभी आ गया क्लोज कर्व, यहाँ पर देखिए क्लोज कर्व आ चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको अनलॉक कर देता हूँ, मेरा ये वाला सरफेस ओनली, और इसके ऊपर इसको पुल कर देता हूँ। राइट, PULL पुल। ओके, डिलीट इनपुट यस है मेरा। ठीक है, मतलब ओरिजिनल मेरा डिलीट हो जाना चाहिए, और मैं सरफेस को बुल रहा है तो सरफेस को सिलेक्ट करके राइट क्लिक कर दिया। तो देखिए मेरा ये दोनों साइड में परफेक्टली फिट हो गया है। अब इसको मैं स्प्लिट करता हूँ, तो मैं स्प्लिट कर देता हूँ, इसको इंटर एंड इसको इंटर। देखिए ये स्प्लिट हो गया है। ओके, ये अनलॉक कर देता हूँ, इसको इसके साथ में ज्वाइन कर देता हूँ मैं। ओके, ओके, सेम थिंग मुझे ऊपर से भी करना है, तो मैं क्या करूंगा, ऑफसेट कर्व ऑन सरफेस, और इसको मैं 1 mm का ही देता हूँ, और इसको भी मैं स्प्लिट कर देता हूँ। राइट, इसको इससे स्प्लिट कर दिया। ठीक है, तो ये अलग है, ये अलग है। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, इसको
ये मुझे पैक चाहिए, राइट? तो कैप करना है मुझे, लेकिन मैं कैप किस तरीके से करूंगा? तो मैं क्या करूंगा, सॉल एक्सट्रूड, एक्सट्रूड सरफेस। देखिए एक्सट्रूड सरफेस वाली कमांड देता हूँ मैं। ये सरफेस है मेरा, और देखिए ये थोड़ा डायरेक्शन जा रहा है, तो मैं फ्रंट में आता हूँ और डायरेक्शन लेके मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा अंदर तक ले लेता हूँ, ठीक है? थोड़ा यहाँ तक ले लेता हूँ। यहाँ पे ग्रिड स्नैप ऑन हो गए तो इसको ऑफ कर देते हैं, ठीक है? ये देखिए, और इसको मैं एक्सट्रैक्ट सरफेस करके डिलीट करता हूँ, क्योंकि ये पूरा फ्लैट है तो इसको मैं कैप कर सकता हूँ, तो दोनों साइड से कैप आ जाएगी। अभी आप बोलोगे कि ये मैंने, ये देखो ये इस तरीके से बनाया है, सो डोंट वरी, आपको मैं ट्रिक बता रहा हूँ इसके अंदर कि क्या चाहिए, ओके? अब ये जो सरफेस है, आप इस सरफेस को कितना अंदर बाहर, मतलब ऊपर, मतलब जो स्टेपिंग वगैरह है या जो भी इंग्रेविंग ऐसे जो जिगजैग है, वो कितना डेप्थ वगैरह देना चाहते हो? तो मैं मेरे केस में लेता हूँ 0.5, 0.5 या 0.6 ऐसा लेता हूँ मैं, ठीक है? तो मैं एक काम करता हूँ, 0.6 का मैं इसको ऑफसेट मारूंगा, इसको अंदर के साइड में, ओ डबल एफ ऑफसेट, ऑफसेट सरफेस, ओके? अंदर के साइड में तो फ्लिप करना पड़ेगा मुझे, फ्लिप ऑल, एंड यहाँ पर डायमेंशन दे देता हूँ 0.5, 0.6 देते हैं, ठीक है? नहीं तो 0.5 रखते हैं हम लोग, 0.5 रखते हैं, 0.5, ओके? अब ओरिजिनल अपन डिलीट कर देते हैं, राइट? ये देखिए, ओके। अब इसके अंदर आपको क्या करना है कि इसके ऊपर मुझे अभी टेक्सचर देना है, राइट? तो हमारा जो टूल है उसी को मैं यूज करता हूँ, सिलेक्ट करता हूँ इसको, सिलेक्ट ज्योमेट्री कर देते हैं हम लोग। ये वाला टेक्सचर इसके ऊपर ऑटोमेटिकली आ गया है। मैं यहाँ पर 8 और 4 कर देता हूँ, ठीक है? ताकि मेरा अच्छे से आ जाए, ठीक है? रिफाइन मेश या हाई क्वालिटी जो है वो मैं अभी करूंगा थोड़ी देर में, ओके? सो अभी देखिए यहाँ पर ये ओपन आ गया, देख रहे हो? अब यहाँ पर अब अगर देखोगे तो ये सारी चीज़ें ऐसी ओपन आई है, सो डोंट वरी। इसको सॉलिड करना है तो कैसे करना है मैं बता देता हूँ। इसके बाद में मैं क्या करता हूँ, सिलेक्ट इमेज करके मैं कुछ अच्छा सा टेक्सचर ले लेता हूँ मैं, जैसे कि इसमें ले लेते हैं हम लोग, चलो ठीक है, हम लोग ये हम करते हैं, मैं यही स्टोन वाला टेक्सचर लेता हूँ, थोड़ा पसंद है मुझे, ओके? एंड इसको मैं करता हूँ हाई क्वालिटी कर देता हूँ मैं, ओके? ओके, हाई क्वालिटी हमारा हो चुका है, लेकिन इसको और भी अच्छे से कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले मैं क्या करता हूँ, डेप्थ को है, सॉरी डेप्थ, यहाँ पर डेप्थ जो है इसको मैं 0.5 प्लस में करूँगा, ठीक है? क्योंकि 0.5 ऑलरेडी मैंने ये रखा है। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं देखूंगा ध्यान से, तो अभी भी मेरा यहाँ नहीं आया, देखो कनेक्ट नहीं हुआ है परफेक्टली, किसी से कनेक्ट नहीं हुआ है। तो मैं इसको थोड़ा और भी बढ़ा सकता हूँ, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं 1 mm तक करने की कोशिश करता हूँ। तो देखो थोड़ा सा बाहर आया है, थोड़ा सा कम कर लेते हैं, 0.8 कर ले, आई थिंक, यस, ओके? चलो, तो ये मेरा सही से आ गया है, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर। अगर आपको लग रहा है ना कि थोड़ा सा अंदर तक जाना चाहिए, तो थोड़ा सा इसको थोड़ा सा स्केल कर लो, स्केल 1D, ओके? मेरा जो गम्बॉल है वो थोड़ा सा गड़बड़, आई थिंक। मैं काम करता हूँ, मैंने चेंज करके रखा था सेटिंग, तो अलाइन टू सी प्लान कर देता हूँ मैं, ठीक है? अलाइन टू सी प्लान, ओके? सो इस तरीके से मैं कर रहा हूँ। तो अभी इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर मिनिमम एज जो है अभी हम लोगों को पूरा सेट हो गया, राइट? तो अब लोग अभी क्या करेंगे, मिनिमम एज को सेट करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, इसको डबल क्लिक करके 0.1 कर देता हूँ, ठीक है? मिनिमम एज को, थोड़ा टाइम टेकिंग है, ओके? ठीक है, ये हो गया। और अगर आपको और अच्छे से देना है, और अच्छे से देना है, तो मैं रिफाइन को हाथ नहीं लगा रहा हूँ, क्योंकि रिफाइन डालते ही मेरा जो मेश है वहाँ पर एक लाइन में यहाँ पे गड़बड़ हो जाएगी, राइट? तो मैं इसको भी मैं क्या करता हूँ, 0.1 कर देता हूँ मैं। तो हमारा 0.1 हो गया है, देखो अच्छा खासा बहुत बढ़िया तरीके से टेक्सचर्स वगैरह आ गया है। मैं 4 की जगह पे 2 करके देखूं एक बार क्या हो रहा है, लेट्स सी। नाइस, ये बहुत बढ़िया टेक्सचर आया है अभी, और अच्छा भी लग रहा है, और डेप्थ भी बहुत अच्छी आई है, और ये कैमिंग में भी आ सकता है बहुत अच्छे से। तो चलो मैं इसको एक काम करता हूँ, इसको ले लेता हूँ मैं। इसको मैं एक काम करता हूँ, इसको ना मैं थोड़ा सा, मुझे लग रहा है यहाँ पर मुझे इस सरफेस को, एक काम करते हैं, इसको ना थोड़ा सा 1.1 ऐसे स्केल 1D करते हैं। काफ़ी बाहर निकल गया है, नहीं चलेगा, 1.01 करना चाहिए था, 10% बढ़ा कर दिया मैंने। अब ये पूरा प्रोसेस होगा, ओके? तो मैं इसको काम करता हूँ, मैं एक बार अंडू करता हूँ, और अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर डबल क्लिक करके 1.0,
ऐसे 2% ओनली, बस थोड़ा सा, थोड़ा सा। ओके, अब ये आ गया हमारे पास में, ठीक है। अभी हमारा परफेक्ट टेक्सचर बनने के लिए रेडी है। तो अब मैं क्या करता हूँ, इसको मैं करता हूँ क्रिएट। ओके, ठीक है, ये क्रिएट हो चुका है हमारा। ओके, मैं एक बार मशीन करता हूँ या रेंडर्ड करके देख लो, मशीन नहीं तो अब रेंडर्ड करके देख लो, ठीक है। ये देखिए रेंडर्ड में आ गया है। ओके, अब आपको करना क्या है कि देखो हमारे पास यहाँ पे सॉलिड पार्ट है, मैं शेडेड करके दिखाता हूँ। हमारे पास यहाँ पे सॉलिड पार्ट ऑलरेडी है। अगर आपको ऐसे मेश दिख रहे हैं ना, ये मेश दिख रहे हैं, तो आप क्या करो मालूम है, यहाँ पर ना इसमें जाओ आप, डिस्प्ले में, डिस्प्ले मुझे जल्दी मिलता नहीं है, डिस्प्ले में। ओके, ये डिस्प्ले जो है इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास ये डिस्प्ले आएगा। और आप शेडेड मोड में हो तो यहाँ पर देखो मेश, इसमें आएगा आपको मेश वायर्स, इसको ऑफ कर दो। ठीक है, तो आपको थोड़ा दिखने लग जाएगा कि हाँ इसमें क्या बना हुआ है, किस तरीके से बना हुआ है, ठीक है, ताकि इजी हो जाएगा आपको समझने के लिए। इस सरफेस की हमें ज़रूरत नहीं हुई, ठीक है। तो इसको मैं सिलेक्ट किया एंड इसके बाद में आपको ग्रास ओपर गोल्ड होना बहुत ज़रूरी है, जो भी 5.9 वर्जन है वो होना ज़रूरी है। तो मैं ग्रास ओपर गोल्ड के ये जी टूल में, यहाँ पर देखिए ये वाला टूल है जी रिपेयर मेश, तो इसके ऊपर मैं एक बार क्लिक करता हूँ, है ना। पूरा ये जो अब ये ओपन है, ये सब क्लोज हो जाएगा, ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगा ये। बस आपको ये मेश टॉलरेंस जो है 0.005 रखिए ताकि अच्छी क्वालिटी में आएगा आपका। जस्ट राइट क्लिक कीजिए एंड परसेंटेज हमारा चल रहा है, और ये 1 मिनट के अंदर आपका कंप्लीट हो जाएगा। ओके, डन। सो अब मैं क्या करता हूँ, ये ओरिजिनल जो है हमारा, जो ओरिजिनल है इसको मैं एक बार के लिए, और ये जो मेश है इसको मैं ग्रुप करके हाइड कर देता हूँ। और आप ये वाला भी जो कर्व है इसको भी हाइड करता हूँ। तो देखिए ये हमारा अभी कंप्लीट हो गया। अब देखिए पूरा ज्वाइन कर दिया उसने ऑटोमेटिकली, ये पूरा ज्वाइन कर दिया देखिए। अब आपको बिल्कुल नहीं लगेगा कि ये अलग से कुछ बना हुआ है या कुछ भी है। आप आराम से इसको यूज़ कर सकते हो, कैम कर सकते हो। हम लोग चाहिए तो इसका शो एजेस जो है वो भी करके देख सकते हैं, शो एजेस, ठीक है। एक बार इसका को हाइड कर देते हैं, इसका को हाइड कर देते हैं, ठीक है। एंड ऐड ऑब्जेक्ट करते हैं, देखिए नो नैकेड एजेस और कुछ भी इसके अंदर नहीं है, परफेक्टली ये बना हुआ है। ठीक है दोस्तों, ये मैंने एक ज्योमेट्री को दिया है, आपके अलग अलग तरीके की ज्योमेट्री होगी तो उस तरीके से आपको इंप्लीमेंट करना होगा या कर सकते हो। ठीक है, तो टेक्सचर देना बहुत ही ईजी हो गया है, और ये मेरा बहुत सालों का सपना था कि मैं ऐसा कुछ बनाऊं, या ऐसा कुछ मुझे चाहिए था। भले मैंने नहीं बनाया होता, किसी और का यूज़ करता मैं, लेकिन मुझे बहुत इच्छा थी ऐसे सब करने की, तो मैंने, हो गया है। छोटे मोटे इश्यूज हैं, कर लेंगे वो भी। सो थैंक यू वेरी मच दोस्तों। ये टूल आपको सच में काम का लगा या नहीं लगा, प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, क्योंकि मुझे इससे इंस्पिरेशन मिलेगा, नए नए चीज़ करने के लिए मिलेगा। और धीरे धीरे हम लोग कुछ अच्छे अच्छे टूल्स भी बनाएंगे। तो आपके पास कुछ आइडियाज़ हैं कि भाई आपको लग रहा है कि कुछ ऐसी चीज़ें बनानी चाहिए कि जो ऐसा हो वैसा हो, ठीक है। ग्रास ओवर गोल्ड में जो है वो है, उसको मैं नहीं करूँगा, क्योंकि उन्होंने जो किया है बहुत अच्छा किया है, और मैंने मेरी जो सोचा था उससे भी बहुत बढ़िया किया है। तो मैं उनसे कॉम्पीट नहीं कर रहा हूँ, मैं मेरा कुछ अपने तरीके से, हमें मुझे जो ज़रूरत है वो कर रहा हूँ मैं, ठीक है। सो मेरी अभी सबडी के रिंग का भी एक नया टूल अभी मैं कर रहा हूँ, वर्किंग कर रहा हूँ उसके ऊपर। तो उसके ऊपर भी मैं डिस्कस करूंगा, और उसके ऊपर भी मैं आपको वीडियो बना के दिखाऊंगा। और ये सारे जो टूल्स हैं नए वाले, तो ये सारे नए वाले अपडेट में नेक्स्ट मंथ में रिलीज हो जाएंगे। सो डोंट वरी दोस्तों, आपको सबको मिल जाएंगे ये टूल्स, और आप आराम से यूज़ कर सकते हो। सो थैंक यू वेरी मच दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।